रिव्यू नवा आम बोट स्मार्ट वॉच डेल्टा जोटा कि आपंकर 3D फेस सहित आसूची जमीक डायनामिक 3D यूजर इंटरफेस आपंकर आसूची आप जो रही टाइमर बा जो फेस रही आप डिस्प्ले 3D रे पाइबे जोटा कि 3D डिस्प्ले रही आपको भ्यूटा 3D दब तो 300+ वॉच फेसेस आपड़ पाँच आप मध्यम जोटा आप कंट्रोल करें तो 1.3 इंच फुल टच LCD राउंड डिस्प्ले आपंकर यहाँ राउंड या पूर्वटा जो आसला आप स्क्वायर आसाला राउंड अच्छी तो ये अलग जो सिस्टम पाइबे आप हार्ट रेट सहित ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटर पाइबे ता सहित स्लीप मोड आप पाइबे आप समय शोले ताकू भी देखईदेव तो मल्टी स्पोर्ट्स आपड़ पाँच जोटा ट्रैकर जमीती कि साइकिलिंग है आपणकर ये जिन सब पाइले आप पाँच गाइड गाइडेड मेडिटेटिव ब्रेथिंग तो आप जो ब्रेथ नौ आपको गाइड कर अधिका है कि कम है ये सब जिन आपंकर गाइड कर तो वेदर फोरकास्ट आप पाइबे 2 दिन पर्यंत नेक्स्ट 2 डे आप वेदर फोरकास्ट पाइबे 2 डे सहित नेक्स्ट 2 डे तापर आप पाँच बैटरी लाइफ जो पाँच आप अप टू 7 डेज बैटरी बैकअप आप पाँच तो ये जिन पाँच आप नोटिफिकेशन अलर्ट जमीक है व्हाट्सएप है आप ट्विटर है आपंकर इंस्टाग्राम है फेसबुक है सब जिन आप नोटिफिकेशन आप फोन मध्यम पाइपर तो आप म्यूजिक एंड कैमेरा कंट्रोल पाइबे म्यूजिक और कैमेरा को आप कंट्रोल करेंगे प्ले पॉज करेंगे तो ये जिन करेंगे आपंकर कैमेरा आप शूट करेंगे ताको स्टॉप करेंगे ये जिन सब आप पाँच तो वाटर आउ स्वेट प्रूफ आप पाँच आप स्वेटिंग प्रोब्लेम रोज स्वेटिंग आप बहुत होता भी किसी प्रभाव पकेबनी खेलला बेले भी स्वेटिंग हो प्रभाव पकेबनी आ वर्षा आप हल्का वर्षा यूज करेंगे किसी प्रोब्लेम हेनी आशा करीडियो आपको पसंद आसो जब भिडियो आपको पसंद आसो लाइक करा जमार भूलें चैनल को सब्सक्राइब करने एमती सब भिडियो पाइबा रही जय जगन्नाथ।